अपने उनके कह दे कह दे अपनी माता पिता के पैर छूते जरा ऊपर हाथ करें। तुम कहां से रोज छुए तो ये तुम तो कथा में हो। सही कहा बताएंगे अभी अभी बताएंगे बैठ जाओ सब बताएंगे ठीक है आगे सब आ रहा है बैठ जाओ अभी। हाँ प्रदुम्ब के पिताजी अभी बताएंगे बैठ जाओ। आजकल की माताएं बहने पति के चरण तो भूल गई पति के चरण तो कतई भूल गई का पे ध्यान पहुंच गो सीसा पे सवेरे उठी कहती हाय दैया मेरी बिंदिया तो नहीं छुटी के गिरी गई अब तो माताओं बहनों को एक ही शौक रह गया अब तो इनको रह गया शौक अपनी कोठरी सजाने का सिंगार चित्र बनाने का और फिल्मी गाना सुनने का नहीं गाने का है। आजकल सिर्फ अपना फेस देखती है अरे भगवान मेरा कहीं चेहरा काला तो नहीं हो गया है? लेकिन महाराज दशरथ की तीन रानियां हैं बड़ी पतिव्रता है टाइम नहीं है नहीं तो चुटकुला सुनाते क्योंकि टाइम बहुत कम रह गया है। एक बार महाराज दशरथ को बड़ी चिंता हुई कब कि एक बारी भूखत मन मारी एक बार भूपत मनमाई और वही गिलान मोरे सुतनाई। एक बार दशरथ को बड़ी चिंता हुई कौन सी बात याद आ गई। एक बार दशरथ जंगल में शिकार खेलने के लिए गए और जब शिकार खेलने के लिए गए तो इन्होंने जंगल में एक हिरण को देखा उस हिरण पे निशाना लगा लिया लेकिन वो हिरण दशरथ की तरफ पीट किए था दशरथ की तरफ पीट किए था और उधर सर जैसे ही दशरथ ने बाण छोड़ा वो हिरण आवाज देने लगा ओए तुम मुझे नहीं मार सकते हो क्यों क्योंकि मुझे श्राप लगा हुआ है वही मार सकता है जिसके कोई औलाद हो और तुम्हारे कोई औलाद नहीं है तो मुझे नहीं मार सकते हो वही गिलान मोरे सुतनान। बताया गया है इधर और कब
चिंता हुई। एक बार दशरथ को प्यास लगी तो तालाब के किनारे पहुंचे। उस तालाब में कमल का पुष्प खिला हुआ था, प्यास तो भूल गए, लेकिन उस पुष्प को देखा सोचने लगे, अगर ये फूल मैंने तोड़ के अपनी रानी कैकेयी को दिया बड़ी खुश होगी। दशरथ जितना ही आगे बढ़ते रहे उतना ही वो फूल पीछे खिसकता जाए। उस फूल से एक ही आवाज उठी, ओए तुम मुझे नहीं मार सकते हो, क्यों क्यों तुम मुझे छूना नहीं, क्योंकि मुझे श्राप लगा हुआ है, तुम मुझे मेरे शरीर में हाथ मत लगाना, क्यों क्योंकि तुम्हारे कोई औलाद नहीं है। पही विलान मोरे सुतना, पही बात याद आ गई महाराज दशरथ को। तो तब तक इनके गुरु वशिष्ठ जी का आना हुआ। दशरथ रोने लगे, कहने के महाराज मेरे कोई पुत्र नहीं, अब मैं मर जाऊंगा। वशिष्ठ जी समझाने लगे, मेरी बात सुनो, कि चल में माली है पंसी तेरी सुक्ति की सुगत जाने बंद कर, वाली है क्या क्या लाल